गुड इवनिंग बच्चों। तो आज का कॉन्सेप्ट सुनने से पहले आप एक बार ये आवाज़ सुनेंगे। ठीक है बेटा, तो ये जो आपको बजिंग साउंड आ रही है ये एक्चुअली बेटा टावर से है ना। तो यार जब करंट पास हो रहा है यार बच्चों, तो एक हद से ज़्यादा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड पैदा कर रहा है। जितना करंट को फ्लो करने के लिए चाहिए उससे भी ज़्यादा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड इस लाइन से पास हो रहा है और तब जाके ये बजिंग साउंड आती है ना। टावर को बहुत दूर तक करंट को बहाना होता है, इसलिए हम क्या करते हैं, ज़्यादा इंटेंसिटी का करंट छोड़ते हैं तो ज़्यादा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड पैदा होता है बेटा। और इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के चलते क्या होता है यार बेटा, बजिंग साउंड हमको सुनानी पड़ती है। क्या ये हार्मफुल है? नहीं यार बेटा, अगर ये बंद हो जाए तो यार ये बंद कब हो सकती है यार बेटा, ये जो साउंड है ये बिल्कुल स्टॉप कब हो जाएगी, जब यार इससे बेटा कोई एनिमल, कोई प्रेडिएटर, कोई चीज़ ना कोई चीज़ टकराएगी। हम भी इसको बंद कर सकते हैं पर उससे आपके सर को जेल हो सकती है, इसलिए हम इसको बंद नहीं करेंगे बेटा। और ये साउंड अच्छी है, इसके 1000 मीटर तक घर हमको नहीं बनाने चाहिए, क्योंकि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड हमारी बॉडी के लिए भी हार्मफुल होता है। इस इन्फॉर्मेशन को आप लाइक करते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए केमिस्ट्री विद सागर को।